पेट में गड़गड़ाहट की आवाजें। पेट में गड़गड़ाहट या गिड़गिड़ाने की आवाजें आमतौर पर निज़ाम हाज़मा की कुदरती हरकत की वजह से आती है। ये आवाजें खाने, गैस, असयाल मादों के हज़म होने और आंतों में हरकत करने की वजह से पैदा होती है। पेट में गड़गड़ाहट की वजूहात। 1. नॉर्मल वजूहात। आम हालात में खाली पेट होने पर भूख के सिग्नल्स के बाइस आंतों की हरकत, खाने के बाद निज़ाम हाज़मा का काम करना, ज्यादा पानी या मशरूबात पीने से पैदा होने वाली आवाजें। 2. गैर मामूली वजूहात सेहत के मसाइल की वजह से, ज़ाबुत, एसिड रिफ्लक्स /गर्द। अगर गिड़गिड़ाने के साथ सीने में जलन या खट्टे डकार आए तो ये तेजाबियत की अलामत हो सकती है। ज्यादा गैस या बदहजमी, जल्दी खाने, चबाए बगैर निगलने या गैस पैदा करने वाली ग़िज़ाएं, दालें, गोभी, गैस वाले मशरूबात के ज्यादा खाने से पेट में गुड़गुड़ाहट हो सकती है। आंतों में इन्फेक्शन, गैस्ट्रोएंटेराइटिस। अगर गिड़गिड़ाने के साथ दस्त, इसहाल, पेट दर्द या बुखार हो तो यह वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। चिड़चिड़ापन, आंतों की बीमारी, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम (IBS). मुस्तकिल गिड़गिड़ाने के साथ कब्ज़ या इसहाल, पेट फूलना और दर्द होने की सूरत में IBS हो सकता है। आंतों की रुकावट, बाउल ऑब्स्ट्रक्शन, इमरजेंसी। अगर पेट में शदीद दर्द, गैस पास ना हो या मुसलसल क़ै हो तो ये आंतों की रुकावट की निशानी हो सकती है, जो एक फौरी तिब्बी मसला है। कब डॉक्टर से रुजू करें? पेट में शदीद या मुसलसल दर्द हो, मुस्तकिल कब्ज़ या इसहाल हो, वज़न बगैर किसी वजह के कम हो रहा हो, उल्टी, खून आना या शदीद बदहज़मी हो।